हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम शुरू करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 8। तो चलिए करते हैं। मित्रता की सीख, चित्र कथा। तो हम क्या करेंगे, पहले चित्र कथा। तो बच्चों, आप यहाँ पे चित्र देख पा रहे हैं कि कुछ लोग जो है घोड़े पे तलवार लेके किसी बाजार में घुसे हुए हैं और लोग उनसे डर कर भाग रहे हैं। चलिए देखिए यहाँ क्या हो रहा है। विजयनगर और पड़ोसी राज्य अनंतपुरम के बीच संबंध कुछ समय से खराब चल रहे थे। अनंतपुरम के कुछ जासूस विजयनगर आकर तोड़फोड़ मचाते, उपद्रव करते, प्रजा परेशान थी। राजा ने मंत्री से इसे रोकने के लिए कहा। मंत्री ने सीमा पर जाकर निरीक्षण किया। तो बच्चों, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे विजयनगर और पड़ोसी राज्य अनंतपुरम में कुछ संबंध खराब चल रहे थे और वो ऐसे ही जो है परेशान करते थे एक दूसरे को आके। अगले दिन आकर बोला, महाराज सीमा पर ऊंची दीवारें खड़ी कर दीजिए, तभी ये समस्या हल हो सकती है। बाकी दरबारियों ने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई। तेनालीराम चुप था। राजा के पूछने पर बोला, महाराज मंत्री और दूसरे दरबारियों ने जो कुछ कहा वह समस्या का आधा हल है। आप इजाजत दें तो मैं पूरा हल बता सकता हूँ। तो बच्चों, विजयनगर के जो लोग थे वो ये सोच रहे थे इस समस्या से कैसे निपटा जाए। तो वहाँ के जो राजा होते हैं अपने मंत्री से सलाह मांगते हैं और तो मंत्री कहते हैं कि हमें सीमा पर दीवारें खड़ी कर देनी चाहिए। लेकिन वहीं पे तेनालीराम खड़े होते हैं, वो कहते हैं कि मेरे पास इसके अलावा भी एक और हल है। राजा ने चौंक कर कहा, अच्छा बताओ, तुम्हारी क्या राय है। महाराज, मेरा तो ये विचार है कि दीवार बनाने की नहीं बल्कि हटाने की जरूरत है। लोग इधर से उधर आएंगे जाएंगे तो शत्रुता हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। तो बच्चों, तेनालीराम जो हैं वो उपाय देते हैं कि हमें दीवार बनाने की नहीं बल्कि दीवार हटाने की जरूरत है। अगर यहाँ के लोग वहाँ और वहाँ के लोग यहाँ स्वतंत्रता से आ जा सकेंगे तो ये दीवार जो है हट जाएगी, ये दुश्मनी खत्म हो जाएगी। मंत्री चिढ़कर बोला, महाराज तेनालीराम ऊंची हाँक रहे हैं, इन्हें शत्रु की असलियत नहीं पता। राजा ने कुछ सोचा, फिर तेनालीराम से कहा, तुम सीमा रेखा पर सुरक्षा का इंतजाम देखो, शत्रु के जासूस इधर न आए और जिम्मा तुम्हारा है। तो बच्चों, इसके बाद जो है राजा तेनालीराम को कहते हैं कि तुम सुरक्षा का इंतजाम देखो और देखना कि यहाँ शत्रु ना घुस आए। तेनालीराम ने उसी दिन सीमा रेखा पर चौकियां बनवाई, सख्त पहरेदारी बैठा दी गई, साथ ही कांटे झाड़ियां हटवाकर एक समतल मैदान में सुंदर मैत्री उद्यान बनवाया। तो बच्चों, तेनालीराम ने क्या किया, उन्होंने वहां से कांटे और झाड़ियां हटवाकर एक समतल मैदान बनवा दिया ताकि लोग आसानी से इधर उधर आ जा सके। फिर पड़ोसी राजा को संदेश भिजवाया गया, आपके यहाँ से गायक, संगीतकार और कलाकार इस मैत्री उद्यान में आए तो हमें खुशी होगी। उसके बाद बच्चों, तेनालीराम ने जो है पड़ोसी राजा को संदेश भिजवाया कि अगर आपके यहाँ के जो संगीतकार हैं, कलाकार हैं, हमारे यहाँ आके जो है प्रोग्राम करें या परफॉर्म करें तो हमें बहुत ही खुशी होगी। एक तरह से उन्हें निमंत्रण दिया गया। अगले 15 दिनों में अनगिनत कवि, लेखक, कलाकार आए। बड़ा अनोखा मेला जुड़ा जिसमें मिलकर गायकों ने दोनों देशों के लोकगीत गाए, नृत्य और अन्य कार्यक्रम हुए और सभी ने दोस्ती की कस्में खाई। वाह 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 वाह, क्या बात है। तो बच्चों, जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है कुछ डांसर्स हैं वो क्लासिकल डांस कर रहे हैं, सिंगर्स गाना गा रहे हैं और दोनों ही देशों की जो बातें हैं वो गाने में बता रहे हैं। तो बहुत ही ज्यादा जो है एंजॉयबल मोमेंट हुआ और सब लोगों को दोस्ती की बात भी समझ आई। अगर पड़ोसी राज्य के लोग यहाँ पे आके जो है अपनी कला का प्रदर्शन करते हैं तो उन्हें भी कितना ज्यादा ज्ञान मिलता है और मनोरंजन मिलता है। उसमें राजा कृष्णदेव राय भी मौजूद थे, वे भी तल्लीनता से यह अनोखा मेला देख रहे थे। कार्यक्रम खत्म हुआ तो बोले, तेनालीराम ने ठीक कहा था, आज से दुश्मनी की रेखा खत्म। अनंतपुरम के राजा ने वचन दिया है कि वे अपने देश में भी ऐसा ही दोस्ती का मेला लगाएंगे। तो बच्चों, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद जो है वहाँ के राजा ने तेनालीराम की जो है बड़ी ही प्रशंसा की और साथ में जो दूसरे राज्य का राजा था उसने भी बोला कि हम भी अपने यहाँ इसी तरीके का मेला लगाएंगे और इस दोस्ती को आगे बढ़ाएंगे और शत्रुता को खत्म करेंगे। तेनालीराम ने सुना तो उसके मुख पर मुस्कान छा गई। तेनालीराम, तुम्हारी सूझबूझ का जवाब नहीं। अब तो हर कोई तेनालीराम की प्रशंसा कर रहा था। मंत्री और दरबारियों के चेहरे देखने लायक थे। बहुत खूब, वाह
क्या बात है। तो बच्चों सभी लोगों ने जो है तेनालीराम को बहुत ही ज्यादा बधाइयां दी और साथ ही उसकी बहुत ज्यादा तारीफ भी की कि वो कितना बुद्धिमान है। शिक्षा, मैत्रीपूर्ण व्यवहार से शत्रु भी मित्र बन जाते हैं। तो हमें क्या शिक्षा मिली इस चित्र कथा से कि अगर मैत्रीपूर्ण व्यवहार हो तो हमारे शत्रु भी हमारे दोस्त बन जाते हैं, यानी कि हमें दोस्ती करके रखनी चाहिए, साझेदारी करके रखनी चाहिए, ना कि अनबन और भेदभाव करके रखनी चाहिए। तो बच्चों इसी के साथ ये चित्रकथा हुई खत्म। मिलते हैं अगली क्लास में।